हेलो गाइस, डिजिटल ध्रुव यूट्यूब चैनल पर आप सभी लोगों का स्वागत है। मैं हूं आपका दोस्त महानंद ध्रुव यूट्यूब फ्रेंड्स। सो फ्रेंड्स, आज इस वीडियो में आप लोगों से शेयर करने वाला हूं कि Vivo Y20 में कलर रिंगटोन कैसे सेट करना है। इस वीडियो में आप लोगों से शेयर करने वाला हूं, तो वीडियो को शुरू से अंत तक देखते रहना। यदि Vivo फोन से रिलेटेड जानकारी पाना चाहते हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। वीडियो अच्छा लगेगा तो वीडियो पर लाइक और कमेंट जरूर करना। तो चलो फ्रेंड्स, आज कुछ नया सीखते हैं। सो फ्रेंड्स, यहाँ पर Vivo Y20 की होम स्क्रीन ओपन हो चुकी है। यहाँ पर आपको क्या करना है यार, Vivo Y20 की सेटिंग्स की एप्लीकेशन को एक बार टैप करना। टैप करते ही यार यहाँ पर इस प्रकार के न्यू इंटरपेज ओपन हो जाते हैं। यहाँ पर बहुत सारे ऑप्शन देखने को मिल जाते हैं। यहाँ पर आपको क्या करना है यार, ऊपर की ओर स्क्रॉल करना और यहाँ पर यार साउंड एंड वाइब्रेशन की ऑप्शन को एक बार टैप करना। टैप करते ही यार यहाँ पर इस प्रकार के न्यू इंटरपेज ओपन हो जाता है। यहाँ पर बहुत सारे ऑप्शन देखने को मिल जाता है। यहाँ पर आपको क्या करना है यार, ऊपर स्क्रॉल करना है और यहाँ पर इनकमिंग कॉल रिंगटोन की ऑप्शन को एक बार टैप करना। टैप करते यार यहाँ पर इस प्रकार के न्यू इंटरपेज ओपन हो जाता है। यहाँ पर आप देख सकते हैं बहुत सारे रिंगटोन ऑप्शन देखने को मिल जाता है। यहाँ पर दो ऑप्शन देखने को मिल जाता है, कस्टम रिंगटोन और सिस्टम रिंगटोन की ऑप्शन। यदि आप अपना मन पसंदीदा डाउनलोड किए हुए सॉन्ग को लगाना चाहते हैं तो इसके लिए आपको क्या करना है यार, यहाँ पर कस्टम रिंगटोन की ऑप्शन को एक बार टैप करना। टैप कस्टम रिंगटोन की ऑप्शन को टैप करते ही यार यहाँ पर आपके द्वारा डाउनलोड किए हुए मन पसंदीदा सॉन्ग देखने को मिल जाता है। यहाँ पर आपको क्या करना है यार, यदि आप अपना मन पसंदीदा सॉन्ग को लगाना चाहते हैं तो इसके लिए आपको क्या करना है, यहाँ पर एक बार टैप करना। टैप करते ही यार ये रिंगटोन अपने मोबाइल फ़ोन पर सेट हो जाता है। यदि आप अपने मोबाइल फ़ोन की सिस्टम से रिंगटोन लगाना चाहते हैं तो इसके लिए आपको क्या करना है, यहाँ पर सिस्टम रिंगटोन की इंटरपेज को ओपन कर लेना। सो फ्रेंड्स, यहाँ पर सिस्टम रिंगटोन की इंटरपेज ओपन हो चुका है। यहाँ पर आप देख सकते हैं बहुत सारे रिंगटोन देखने को मिल जाता है। यहाँ पर आपको क्या करना है यार, किसी भी एक रिंगटोन को अपने मोबाइल फ़ोन पर सेट करना चाहते हैं तो इसके लिए आपको क्या करना है, इसे एक बार टैप करना। टैप करते ही यार ये रिंगटोन आपके मोबाइल फ़ोन पर सेट हो जाता है। तो फ्रेंड्स, इस प्रकार अपने मोबाइल फ़ोन पर इनकमिंग कॉल रिंगटोन लगा सकते। तो फ्रेंड्स, ये वीडियो कैसा लगा यार, हमें कमेंट पर जरूर बताना। अभी के लिए बस इतना ही यार, अगले वीडियो पर मिलेंगे, तब तक के लिए अपना ख्याल रखना। जय हिंद, वंदे मातरम।